कभी भी सेंट्रो का डोर हैंडल चेंज करना हो तो सबसे पहले ये नट खोल लेना। ये एक महान हस्ती का तोड़ा हुआ है। और गलिया यहाँ पे इसमें एक ये लॉक होता है जिसको आपको निकालना होगा। इधर ले आना थोड़ा सा, पीछे एक लॉक होता है इसके, और फिर ये आसानी से निकल जाएगा। इसमें ये वाला जो लॉक होता है इसको तार के साथ मोड़ के लगाना पड़ता है यहाँ पे पीछे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अब इसको फिट करेंगे। ये जो लॉक है इसमें तार पूरा फिट आना चाहिए ऊपर तक। और उसके बाद ये जो रेड है ये लॉक जो है इसको ऐसे फिट करना है। और फिट करने के बाद आपको हल्का सा ये प्रेस करके पीछे कर देना है। और फिर जो इसके एक नट जो हमने निकाला था वो वापस से इसको सेट कर देना है। अब इसकी टेस्टिंग लेके देखते हैं ये खुलता है या नहीं खुलता है। फाइनली हमने ये लॉक लगा तो दिया है, अभी देखते हैं फाइनली ये वर्क कर रहा है। तो आपको वीडियो देख के कैसा लगा हमें प्लीज़ कमेंट में बताएं। थैंक यू।